जिन्हें तेज खर्राटे लेने की समस्या होती है। ऐसे लोग ना सिर्फ शर्मिंदगी का कारण बनते हैं, बल्कि समाज में भी उन्हें कोई पसंद नहीं करता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा नायाब नुस्खा बताने वाला हूँ, जिसको आजमाने के बाद में आपके खर्राटे ना सिर्फ कम होंगे, बल्कि पूरी तरीके से गायब हो जाएँगे। तो आपको सिंपली करना ये है कि सोने से पहले आपको आधा घंटा स्टीम लेना है और सोने से पहले आपको 1 गिलास दूध में हल्दी मिला कर के पीना है। आप इस नुस्खे को आज़मा करके देखिए, इसके बाद में आपके खर्राटे पूरी तरीके से गायब हो जाएँगे। तो आपके जानने वाले में कोई भी ऐसे व्यक्ति हों जिनको कि तेज़ खर्राटे लेने की समस्या हो, तो उनके साथ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ऐसे तमाम बड़ी जानकारियों के लिए इस पेज को फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।